morning to all my dear students. Today I am going to explain chapter number 13 of the subject English first of class 4th. The name of the chapter is Toto find his way, यानी टोटो ने अपना रास्ता खोज लिया. You have to underline the hard words which I have underlined in the chapter. Do you have pets at home? Put a tick on it. आपके घर में अगर इनमें से कोई एक पालतू जानवर है तो आपको उनमें टिक करना है. Deep lived with his parents and grandfather in Delhi. Every evening he played with his beloved pet dog Toto in the park. After a while, many people stopped playing sports and flew kites. Deep also stopped going to the park with Toto. Instead, he started flying his kites on the roof with his friends. दीप जो है वो अपने माता पिता और दादा दादी के साथ दिल्ली में रहता है. हर शाम को वो अपने सबसे चहेते पालतू जानवर टोटो, जो कि एक डॉग है, उसके साथ पार्क में जाया करता था, खेलता था. कुछ समय के बाद बहुत से लोग जो हैं वो खेलना बंद कर दिए और पतंग उड़ाना भी बंद कर दिए. लिखिए, और दीप जो रहता है वो भी पार्क जाना बंद कर देता है टोटो के साथ और उसके बजाय वो पतंग उड़ाने लगता है छत पे अपने दोस्तों के साथ. दीप लव टू फ्लाई अ गोल्डन काइट. दीप को सुनहरे रंग की पतंग उड़ाना बहुत पसंद है. मैनी पीपल रिकॉग्नाइज्ड दीप्स काइट बिकॉज ऑफ इट्स यूनिक कलर. और जो बहुत से लोग रहते हैं वो दीप की पतंग को आराम से पहचान जाते थे क्योंकि उसका एक यूनिक कलर रहता था, एक लौता रंग रहता था जो कि सुनहरा था. डेज पास्ट, टोटो वॉज बोर्ड. दिन बीतते गए और टोटो जो रहता है अब वो बहुत ही ऊब जाता है. ही फेल्ट नेग्लेक्टेड. One day when Deep's mother went shopping in the morning, she forgot to lock the main gate. Toto saw the gate open, he slipped and ran out. अब दीप जो टोटो है वो घर में रह कर बोर हो गया होता है और उसे ऐसा लगता है कि अब उसका कोई ख्याल नहीं रख रहा है. तो एक दिन क्या होता है, शाम को दीप की माँ जो रहती है वो मार्केट गई होती हैं शॉपिंग के लिए और वो मेन गेट बंद करना भूल जाती हैं और जो डॉग रहता है टोटो वो गेट खुला पा करके वहाँ से निकल जाता है बाहर. टोटो यूज्ड टू गो टू द पार्क विद दीप. ही डिडंट नो द वे टू द पार्क हिमसेल्फ. ही सॉ दीप्स फ्रेंड श्याम गोइंग टूवर्ड्स द पार्क एंड फॉलोड हिम. टोटो वॉज वेरी एक्साइटेड. ही रैन थ्रू द बुशेज. ही वॉज ग्लैड. टोटो जो था वो तो दीप के साथ हमेशा पार्क जाया करता था, इसलिए उसे खुद से पार्क का रास्ता नहीं पता था. तो टोटो जो रहता है वो दीप के दोस्त को देखता है कि वो पार्क जा रहा है तो उसके पीछे पीछे टोटो भी चला जाता है. वहाँ पे वो जा करके बहुत ही खुश होता है. हरी हरी घासों में दौड़ करके उसे बड़ी आनंद की प्राप्ति होती है. सून इट ग्रीव डार्क. Dark clouds covered the sky. Everyone in the park rushed home, but Toto was lost. He looked left and he looked right, but he didn't know which way to go. जल्द ही अंधेरा हो जाता है और आसमान में काले बादल छा जाते हैं. तो जो लोग रहते हैं पार्क में वो सब अपने अपने घर को लौट जाते हैं और टोटो जो रहता है वो वहीं छूट जाता है. वो इधर उधर देखता है लेकिन उसे रास्ता नहीं समझ में आता. ही बिगन टू पैनिक एंड फेल्ट अफ्रेड. अब वो थोड़ा परेशान होने लगता है और डरने लगता है. इट स्टार्टेड टू रेन. डीप थॉट ऑफ प्लेइंग विथ टोटो. ही सर्च फॉर हिम एवरीवेयर बट कुडंट फाइंड. तो अब क्या होता है, वो परेशान हो जाता है. जल्दी बारिश होने लगती है. अब दीप जो रहता है उसे टोटो की याद आने लगती है क्योंकि उसे उसके साथ खेलना था, लेकिन वो हर जगह ढूंढता है टोटो को. टोटो कहीं नहीं मिलता. The whole family wondered where Toto was. As soon as the rain stopped, Deep and other family members went out in search of Toto. They went to the park market but were unable to find Toto. Deep was very disappointed and sad. The family members were too heartbroken and tensed. अब क्या होता है, जब बारिश बंद हो जाती है तो उसके परिवार के जितने भी सदस्य रहते हैं सब टोटो को ढूंढने के लिए निकल जाते हैं. कुछ वो लोग पार्क में ढूंढते हैं उसे, मार्केट में ढूंढते हैं, लेकिन वो कहीं भी नहीं मिलता है. अब उसके परिवार वाले जो रहते हैं सब बहुत निराश हो जाते हैं. उनका दिल बिल्कुल टूट जाता है और वो बहुत ही परेशान रहते हैं. Deep's grandfather said, I have an idea. Everyone agreed and hoped it would work. Deep got a big golden kite and attached sparkling papers to the thread.
Deep took the kite and ran to the roof. He flew the kite higher and higher. Toto was crying as he couldn't find his way back. He was hiding under a bench. Suddenly he noticed a big golden kite flying in the sky. He was thrilled. Toto knew that the Deep flew golden kites. Toto followed the thread in the sky, and after crossing a few streets, he reached the familiar neighborhood. Toto was happy and found his way home. He barked happily when he reached at the gate. अब दीप के जो दादाजी रहते हैं उनके पास एक तरकीब रहती है और उनका वो आइडिया सुन करके सब उससे अग्री करते हैं। दीप बड़ा सा गोल्डन काइट लेता है, उसके धागों में वो सुनहरे रंग का स्पार्कल्स चमकीले लगा देता है और उस छत पे जा कर के उसे उड़ाता है और वो खूब ऊंचा उड़ाता है। टोटो जो था वो अभी भी अपने घर वापस नहीं आया था, वो एक बेंच के नीचे बैठ कर के छिपा हुआ था। तभी अचानक बड़ा सा गोल्डन काइट देखता है टोटो और ये देख करके टोटो बड़ा खुश हो जाता है क्योंकि उसे पता था कि दीप ही जो है वो सुनहरी पतंग उड़ाता था। तो टोटो जो है उसके धागे को आसमान में उसके थ्रेड को फॉलो करते हुए अपने पड़ोस के गली में पहुंच जाता है और फिर वो बहुत खुश होता है और खूब ज़ोर ज़ोर से भौंकता है। Deep hugged him. Deep never left his favorite pet alone again and took him to the park always. उसके बाद जब वो घर पहुंच जाता है तो दीप अपने उस पालतू कुत्ते को गले से लगाता है और उसके बाद से वो कभी भी उसे अकेला नहीं छोड़ता और उसे रोज़ पार्क में लेके जाता था। So this was a story. Now we will do the exercises of this chapter. Tick the correct answer. Number 1. The name of Deep's dog was Toto. Deep lived in Delhi. Toto followed Deep's friend Shyam. Toto noticed a big golden kite. Fill in the blanks. Number 1. Every dash he played with his beloved pet in the park. Answer is evening. Deep started flying dash with his friend kite. Toto felt dash. Answer is neglected. Toto was excited. He ran through the dash. It is bushes. The whole family dashed where Toto was. Answer is wondered. Toto dashed happily when he reached at the gate. Answer is barked. Add EA or double E or with a long E sound. First one is meet, then seed, keep, need, cheat and eat. So these were the exercises. Question answers you will get into your homework. That's all for today. Thank you so much.